हाय फ्रेंड्स, आपका फिर से स्वागत है खल्ली बल्ली ब्लॉग्स में। तो अभी सुबह के 5 बजे का बंदा कालम खड़ा है यहाँ पर देख सकते हैं हम प्रो प्लेयर अभी आते हुए जिम करते हुए हैं। हम पार्क से अभी आ रहे हैं। अब जा रहे हैं भोलेनाथ के मंदिर। और मैं 2 काम करता हूँ, फ्री फायर वन टाइम सिखाता हूँ और एक मार्शल आर्ट सिखाता हूँ। और ये हमारा वाला बिल्डर बंदा, एक टाइम पास वाला और एक जोश वाला बताता हूँ। ये तो मार रहा है। ये एकदम खाली पड़ा, पीछे का नजारा देखो। और ये देखो कुत्तों की फौज। अरे बहन जो भूख रहा है। हट भैया जी, भैया